हेलो गाइस, तो आज हम बात करने वाले हैं। अभी ठंड चल रही है तो हम ठंड में होने वाले खांसी के बारे में बात करने वाले। अगर आपको सूखी खांसी है तो आप कौन सा सायरप ले सकते हैं जो कि आपको बहुत ही फ़ायदा करेगा। तो आपको हम बताने वाले फर्स्ट, अगर आपको सूखी खांसी है तो आपको अस्थाकाइंड सायरप लेना चाहिए। ये आपकी खांसियों में बहुत जल्द आपको रिलीफ देगा। अगर आप एडल्ट हैं तो आप इसे 6 ml दिन में 3 बार ले सकते हैं, और आप अगर 10 से 15 वर्ष का बच्चा है तो आप उसे ये सायरप 4 ml दे सकते हैं, और उससे छोटा बच्चा है तो आपको 3 ml देना है उससे। थैंक यू गाइस। यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक माई वीडियो एंड सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू।